हाँ जी, एसके इलेक्ट्रिक के चैनल राजपुरा में आपका स्वागत है जी। आज हमारे पास आई है जी एक 32 इंच की एलईडी टीवी माइक्रोमैक्स कंपनी की है, जिसमें कि साउंड की प्रॉब्लम है। इसमें जो पहले जो 6283 अपना आईसी होता था वो वाली के ट्रेस में लगी हुई थी। हमने इसे चेंज करके इसमें जो नया मॉड्यूल आ रहा है 15+15 वाट का, वो हम इसमें लगाएंगे। ये देखिए इसकी जो कनेक्शन है, इधर जो अपने स्पीकर के आर और एल लेफ़्ट राइट आउटपुट है। ये 8 से 24 वोल्ट हमने इसे वो सप्लाई देनी है और ये इसकी इनपुट है जी। तो सबसे पहले जो इसका पुराने वाला मॉड्यूल है, इसको यहाँ से हटाएंगे जी। और सबसे पहले इसमें जो 12 वोल्ट है उसको देखेंगे भी कहाँ पर आ रही है। ये देखिए हमको ये 12 वोल्ट यहाँ मिल रही है। तो देखिए हम ये सभी वायर लगा के आपको दिखाते हैं ताकि हमारी जो वीडियो वो लंबी ना हो सके। ये हमने इसकी जो टोटल वायर थी वो लगा ली है और आप देख सकते हैं इसमें लाइट आ गई है। ये देखिए इसकी यहाँ से ऑडियो भी आ रही है। तो हम इसको चला के देखते हैं कंप्लीट कि इसकी आवाज़ आ रही है या नहीं। ये देखिए जो इसकी साउंड है बिल्कुल सही आ चुकी है। और हमारा टीवी है जो ओके हो गया बिल्कुल, जिसमें कि पहले साउंड की प्रॉब्लम थी। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जी। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।